वालेकुम वेलकम टू माय चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज हम बनाएंगे बहुत ही चटपटा और मज़ेदार अचारी गोश्त इसके लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है उनकी तैयारी हमने कर ली है तो चलिए आइए ये देखिए आप देख सकते हैं इसकी जो चीज़ें मसाले हैं मैंने सारे निकाल लिए चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसमें कोई हम आर्टिफिशियल जो है मसाला यूज़ नहीं करेंगे होम मेड अचारी मसाला तैयार करेंगे तो इसके लिए मैंने ज़ीरा सौंफ और जो मेथी दाना है इसको कुंडी में डाल लिए इसको दरदरा सा हम पीस लेंगे ज़्यादा ब्रीक नहीं करेंगे मेथी दाना जो है वो आपने ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ नहीं करना उसकी क्वांटिटी का ध्यान रखिएगा इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे और इसमें ये कलवंजी और स्पाइसेस ऐड करेंगे जिनका लिंक आपको बायो में मिल जाएगा तो इसको मिक्स करेंगे आप ये मसाला तैयार करके रख सकते हैं इसको यूज़ कर सकते हैं अचारी चिकन में अचारी चार राइस जो बनाते हैं आप अचारी गोश्त में ये होममेड मसाला और इसका जो टेस्ट है वो बाज़ार वाले से तो कमाल का बेहतरीन टेस्ट आता है इसमें से हम एक चम्मच जो है वो निकाल लेंगे उसमें जो है लीमू का रस शामिल करेंगे अच्छे एक लीमू का रस मैंने इसमें ना शामिल करूँगी ये मसाला अपने में ही एक मुनफरद टेस्ट रखता है आप इस मसाले को बनाकर स्टोर कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं बाद में बाज़ार से आपको ये मसाला लाने की ज़रूरत नहीं है आपके जो किचन में चीज़ें हैं ये उसी से तैयार हो जाएगा और ज़्यादा महंगा नहीं पड़ता बाज़ार वाले स्पाइसेस एक तो क्वालिटी का नहीं पता होता और ज़्यादा वो महंगे पड़ते हैं इसमें जो है वो हम शामिल करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको मिर्चों में कट लगा कर उसके अंदर फिल कर लेंगे तो ये देखें बारी बारी सब मिर्चों को मैं कट लगा रही हूँ इसके बाद इसके अंदर जो है वो मसाला जो है फिल कर रही हूँ मिर्चों में मसाला फिल करने के बाद इसको मैं अच्छे से जो बाकी मसाला बच जाएगा उसको इसके मिर्चों में कोट करके इसको जो है वो साइड में रख दूँगी ये तकरीबन आप जब शुरू करें रेसिपी तो ये पहले ही आप करके रख लें इससे जो है ना वो मिर्चों में जो उसके स्पाइसीज़ हैं ना उनका फ्लेवर अच्छा चला जाता है लीमू का इसके बाद कढ़ाई ले, ले लें आप या मैंने देश के लिए इसको चूल्हे पे रखेंगे इसमें जो है वो मैंने सरसों का जो है तेल यूज़ किया है इसमें जो कमाल का इसका जायका आता है आप एक बार इसमें ज़रूर ट्राई करें इसमें जो है चार गोश्त बहुत मज़े का बनता है दूसरा आप आपके पास है तो नहीं सरसों का वो भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन मेरे पास था तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ इसके बाद मैं जब ऑयल ये सरसों का तेल की जब आप गरम हो जाए ना तब इसमें आप शामिल करें अनियन ये अगर आप ठंडे में शामिल करेंगे ना इसका कच्चापन वो ख़त्म नहीं होगा जब अच्छे से ये गरम हो जाए ना फिर हम इसमें शामिल करेंगे प्याज उसको भूनने के बाद ब्राउन करने के बाद लाइट ब्राउन करने के बाद उसमें हम चिकन शामिल कर देंगे चिकन को अच्छे से भूनेंगे हम उसके चिकन को अच्छे से भूनने के बाद इसमें लहसुन अदरक और हरी मिर्च दो हरी मिर्च थी और लहसुन अदरक उसका पेस्ट शामिल करेंगे शामिल करके इसकी बुनाई करेंगे यह देखें इसका जो जायका है ना सरसों के तेल की वजह से वो अलग आता है हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू की वजह की से भी ये जो है ना सरसों का तेल बेस्ट है तो को कोई साइड इफेक्ट नहीं है इस पे अच्छे से भूनने के बाद जब लहसुन अदरक और हरी मिर्च बून जाए उनका जो खुशबू अच्छी से आनी शुरू हो जाए तो इसमें जो है हम अचारी जो मसाला हमने तैयार किया था वही शामिल करेंगे इसमें से अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा जितनी आपको ज़रूरत है नमक भी इस मसाले के अंदर शामिल है तो मैं नमक इसलिए शामिल नहीं किया अगर ज़रूरत पड़ी तो बाद में इस्तेमाल करेंगे हम नमक अगर कम हुआ तो देखिए इसको अब हम चलाएंगे इसकी जो इस पॉइंट पे अरोमा आता है ना खुशबू आती है उस मसाले की वो कमाल है और इसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे और उनकी प्यूरी बना ली थी हमने उनको छील कर उनकी प्यूरी बना ली ग्राइंडर में तीन से चार टमाटर थे अब इसमें पानी शामिल नहीं करूँगी क्योंकि टमाटरों का अपना पानी जो है वो निकल आएगा ये एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये मेरी मेरी तो ट्राई करने के बाद ये फेवरेट चिकन हो गई है बहुत मज़े की चटपट बनती है बहुत मज़े की चटपटी सी ये चिकन तैयार होती है मज़ा आ जाता है उसके बाद टमाटर शामिल करने के बाद मैं इसको कवर कर दूँगी ताकि जो चिकन जो है अच्छे से प्रॉपर कुक हो जाए टमाटरों के पानी में सरसों के तेल यूज़ करने की वजह से मैं कोशिश करूँगी कि इसमें जो पानी है ना वो कम से कम शामिल हो तो इसके बाद मैं इसमें जो है अचारी जो मिर्च हमने तैयार की थी वो शामिल कर दूँगी ये आप इसको ही खा लेंगे ना ऑयल में फ्राई करके हल्का सा रो चपाती के साथ ये बहुत मज़े की लगती है अचारी मिर्च तो ये देखें अब मैंने उसी टमाटर के पानी में इसको कुक किया है चिकन को ये अब तैयार हो चुका है इसको मैंने मिर्चें डाल के दम दे दिया था अब इसके ऊपर मैं गार्निश करूँगी अदरक के लच्छे जो है वो और धनिया के साथ इसको गार्निश करके ये मज़ेदार सा चारी चिकन तैयार है इसको आप गर्मा गर्म नान के साथ चपाती के साथ खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसी आसान आसान रेसिपी ढूंढ के लाऊं थैंक यू